आप सारों के लिए मैं आपको एक वर्कफ्लो बताने वाला हूं। आप सॉफ्टवेयर के अंदर रहते हुए ये चीज कर सकते हो। सो डाविंची रिजॉल्व के अंदर एक ऑप्शन है साउंड लाइब्रेरी का, अगर आप वहां पे क्लिक करो तो मैं लिटरली कोई भी साउंड इफेक्ट पकड़ सकता हूं। सो लेट्स से मुझे एक वूश चाहिए, लुक एट दैट, मेरे पास वूशेस आ गई हैं और मैं लिटरली इस वूश को यहाँ पे मैंने ड्रॉप कर दिया। प्रॉब्लम सॉल्व। हाउ कैन यू गाइस डू इट? इट्स प्रीटी इजी। आपने अपने डाविंची रिजॉल्व के अंदर एक डाटाबेस बनानी होती है। मैंने यहाँ पे साउंड इफेक्ट्स के नाम से एक डाटाबेस बनाई हुई है, राइट। उसके बाद आपने सिर्फ ये जो 3 डॉट्स है ना, इन पे क्लिक करना होता है। ऐड लाइब्रेरी पे आप जाते हो, यहाँ पे अपनी डाटाबेस सिलेक्शन करके अपना वो जो फोल्डर है उसको सिलेक्ट कर लेते हो। ये मैंने एक बार सिलेक्ट कर दिया, यस कर दिया। अब मुझे जब भी कोई प्रोजेक्ट खोलना होगा, मुझे जब साउंड इफेक्ट लगाने हैं, मैंने सिर्फ सर्च करना है